वेलकम बैक टू माय चैनल राइडर प्रोवाइडर। आज है संडे और एक नई राइड की शुरुआत। आज मैं अपनी बाइक को लेके जा रहा हूँ सर्विसिंग के लिए, क्योंकि काफ़ी टाइम से इसकी सर्विस नहीं हुई थी और इसमें एक अजीब सी आवाज़ आने लग गई है। पेट्रोल का प्राइस बहुत ज़्यादा हो गया है, 97.85। तो गाइस अभी रास्ते में मुझे ओप्पो का कॉल आया और उसको भी शायद आज कुछ काम है, तो उसको अभी रास्ते में पिक करते हुए निकल रहा हूँ। ये देखिए गाइस, अंकल आज अपने मास्क और अपने हेलमेट को घुमाने निकले हुए हैं। यहाँ पे मतलब बिना हेलमेट का बहुत ज़्यादा क्रेज़ हो चुका है, जबकि हेलमेट आपकी प्रोटेक्शन के लिए ही होता है। वो देखिए हैंडल पे अपना मास्क टांगा हुआ है, पीछे हेलमेट है। के घर पे पहुँच गए हैं दोनों को आज। ओप्पो भैया नमस्ते। नमस्कार, क्या हाल है? बढ़िया। ऑडियंस को भी नमस्ते। तो गाइस देख सकते हो आप, संडे का मौसम कितना प्यारा हो रहा है यहाँ पे। देहरादून का ऐसा ही होता है मौसम, कभी भी कैसा भी मौसम पलट जाता है। ये देखो गाइस, 3 महारथी, 3 तिगाड़ा काम बिगाड़ा। आज संडे होने की वजह से मैक्सिमम मार्केट बंद है यहाँ का। गाइस पोपट हो गया है, आज ये शॉप बंद है। वैसे ये ट्यूसडे को बंद होती है, पर आज पता नहीं क्यों संडे को बंद है ये। तो अब देखते हैं क्या होता है। तो गाइस फाइनली अब हमने डिसाइड किया है कि बाइक का काम तो हो नहीं पाया, तो अब हम जा रहे हैं राजपुर रोड की तरफ एक छोटी सी राइड के लिए। तो गाइस जैसे सोचा था कि राजपुर रोड पे मौसम अच्छा होगा, पर यहाँ तो धूप है। आज कुछ भी अपने फेवर में नहीं होता हुआ। फ्रेंड्स फाइनली हम मसूरी रोड पर आ गए हैं। टैलेंटेड। श्री प्रकाशेश्वर महादेव मंदिर, मसूरी रोड, देहरादून। फ्रेंड्स एक बार यहाँ से आप व्यू देखिए देहरादून का। पूरा देहरादून ऐसा लगता है बादलों की एक चादर में ढका हुआ है। नगर निगम और कैफ़े है मेरा। गाइस हमको कौन रोक सका है? वाओ।
वाटरफॉल। अल्टीमेट। अरे बारिश के मौसम का फ़ायदा यही होता है यहाँ पे आने का कि काफ़ी सारे ऐसे वाटरफॉल देखने को मिल जाते हैं। तो गाइस फाइनली हम पहुँच गए नीरज के कैफ़े। क्या हाल है नीरज? ये है ग्रीन वैली कैफ़े एंड एक बार आपको यहाँ से इसका व्यू दिखाता हूँ। ओके कहीं धूप कहीं बारिश। फ्रेंड्स ये देखो, ये है नेपाल के राजा का महल जो कि मसूरी पे है।